यार तेरे घर से रोज हंसी की आवाज आती है। इस खुशहाल जिंदगी का राज क्या है? तुझे भी पता चल गया? हाँ, देख मैंने इस बात को किसी से भी नहीं कहा, सिर्फ तुझे ही बता रहा हूँ। तू इस बात को राज रखना। हाँ हाँ, मैं राज रखूंगा। तू बता। तो बात यह है कि मेरी बीवी मुझे रोज जूतों से मारती है। लग जाए तो वो हंसती है और ना लगे तो मैं हंसता हूँ। बस ऊपर वाले की कृपा है, इसी तरह हंसी खुशी जिंदगी गुजर रही है। ठीक, ठीक, ठीक।